में तेल, दोस्तों हम प्याज, तो दोस्तों अभी रख देते हैं घर के टमाटर। हो चुकी है। दोस्तों जिसका डर था वही हो चुका है और ये जंगल में डरा रहा है दोस्तों। हकीकत में दोस्तों ये जंगल में डरा रहा है और हो सका तो मैं मैगी अभी यहाँ पे नहीं खाऊं, ऊपर जंगल में लेके जाऊं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे रहना ठीक नहीं है। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों मैंने आज का व्लॉग शुरू कर दिया है। अभी दोस्तों शाम के बाद चुके हैं 2 और दोस्तों आप जाके मैं व्लॉग शुरू कर रहा हूँ। तो दोस्तों आज फिर से मैं अपने कैंपिंग की ओर जा रहा हूँ, ताकि दोस्तों आप लोगों को मैंने बताया था कि पार्ट 1 में दोस्तों अभी जो है कि हमारा टेंट बना है और पार्ट 2 में दोस्तों हम वहाँ पे बनाने वाले हैं कुछ, तो वहीं जाके पता चलेगा दोस्तों हम क्या बनाने वाले हैं। लेकिन दोस्तों अभी जो है कि हम तैयार हो चुके हैं वहाँ जाने के लिए। तो हमारे साथ जो है कि बकरियाँ भी हैं। तो दोस्तों जो है कि मैंने जो ये बनाना स्टार्ट कर रखा है बकरियों के साथ, ताकि दोस्तों हमारी बकरियाँ भी चल रहे हैं। जो है कि हमारी बकरियाँ उस साइड हैं बकरियाँ। तो अभी जो है कि हम जाएंगे बहुत दूर जहाँ पे हमारा कैंपिंग है। तो कैंपिंग हमारा बहुत इधर साइड है, तो दोस्तों वहाँ पे हम जाएंगे अभी थोड़ी देर में। और बाकी दोस्तों अभी जो है कि हमारे साथ आज दूसरा कैंपिंग बैग है, तो इसमें दोस्तों हमने सामान जोड़ दिया अपना, जो भी खाने पीने का आइटम है। और बाकी दोस्तों हम अपने साथ ला रखे हैं एक कुल्हाड़ी, जो कि दोस्तों आज हमारी मदद आएगी, बहुत बड़ी मदद करेगी हमारी, ताकि दोस्तों जंगल में जानवरों से डर भी लगता है। तो इसलिए दोस्तों मैं छोटी कुल्हाड़ी ला रखा हूँ। और दोस्तों हेक्चर ब्लेड से कम लकड़ियाँ कट रही थी, तो इसीलिए दोस्तों मैं अभी जो है कि इसको लेके आ चुका हूँ रमट को, साथ में कुल्हाड़ी, इसे कहते हैं कुल्हाड़ी दोस्तों। और एक बहुत अच्छा मेरे लिए औजार है, जिससे दोस्तों हम अपना काम शुरू कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बहुत अच्छा औजार मिल चुका है हमें। तो अभी दोस्तों हम चलते हैं सीधा अपने डेस्टिनेशन पे, मतलब जहाँ पे हमने बना रखा है अपना कैंपिंग। तो बने रहे ब्लॉग के साथ, देखते हैं दोस्तों आज के ब्लॉग में क्या क्या होता है। और काफ़ी मज़ा आने वाला दोस्तों। उस वीडियो में काफ़ी लोगों ने सपोर्ट दिया था दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत सपोर्ट मिला था उस वीडियो में, तो अच्छे खासे व्यूज़ आ रहे हैं उसमें। तो दोस्तों इसीलिए दोस्तों आपके लिए दूसरा ब्लॉग तैयार कर रहा हूँ मैं भी। तो अभी दोस्तों हम जा रहे हैं वहीं पे जहाँ पे हमने कैंपिंग बनाया था अपना। तो दोस्तों देखते हैं सुरक्षित है या नहीं, क्योंकि दोस्तों गाँव वाले भी आते हैं उस साइड में, तो क्या पता किसी ने तोड़ दिया हो। तो चलता है दोस्तों, दोबारा से उसे बनाएंगे। तो अभी दोस्तों हम चलते हैं अपनी लोकेशन की ओर, जहाँ पे दोस्तों हमने अपना कैंपिंग बना रखा है, वहाँ पे चलते हैं दोस्तों हम। तो वहीं के लिए हम तैयार हो चुके हैं। अभी जो है कि हमने बर्तन हर्तन भी लेके आ चुके हैं, तो दोस्तों वहीं पर ही चलते हैं और वहीं पर ही बनाते हैं अपना आज का खाना। ठीक है, अभी जो है कि बज चुके हैं 2 और दोस्तों खाना खा के भी नहीं आ रखा हूँ घर से, तो इसलिए दोस्तों मैंने सोचा कि वहीं पर ही अपने कैंपिंग में खाना बनाऊँगा। इसलिए दोस्तों मैं बकरी आज थोड़ा सा जल्दी लेके आ चुका हूँ। तो अभी जो है कि हम वहीं जाके खाना बनाएंगे अपना सीधा, क्योंकि दोस्तों काफ़ी लेट भी हो चुकी है। तो दोस्तों अभी जो है कि कैंपिंग में दरवाज़ा नहीं बन रखा है वहाँ पे जहाँ पे मैंने बना रखा है, तो इसलिए दोस्तों दरवाजे के लिए थोड़ा सा हमको लकड़ी की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसलिए दोस्तों हम थोड़ा सा लकड़ी बनाते हैं दरवाजे के लिए, क्योंकि दोस्तों कुछ आ जाए तो दोस्तों उसके अंदर तो रहेंगे सेफ। तो चलते हैं दोस्तों, दरवाज़ा बनाते हैं। और दरवाज़ा लगाना चाहिए क्योंकि उसके अंदर सामान भी रखेंगे, और अगर हम बकरी लेके चले जाएंगे तो कुछ बंदर अंदर नहीं खाएंगे, तो इसीलिए दोस्तों हम दरवाज़ा लगा के जाएंगे वहाँ पे। तो अभी दोस्तों हम लकड़ी लेके आ चुके हैं छोटी सी, और ऐसी लकड़ी चाहिए होंगे हमें 6-7 लकड़ियाँ हो चाहिए मुझे, तो इसलिए चलते हैं।
फाइनली दोस्तों अभी जो है कि हमने लकड़ियाँ लेके आ चुके हैं और अब यहाँ पे हम बनाते हैं दोस्तों दरवाज़ा अपना। अभी दोस्तों तो दोस्तों अभी जो है कि हमारा टेंट बहुत सेफ है और कुछ हुआ नहीं है अभी तक इसे, तो जल्दी से इसे बनाते हैं और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बनाएंगे खाना। और दोस्तों आपके पास आवाज़ क्लियर पहुँच रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अभी जो है कि हम यहाँ पर बनाने वाले हैं, तो चलिए दोस्तों जल्दी से करते हैं काम शुरू, क्योंकि तब तक बकरियाँ भी यहाँ पर थोड़ा सा रुके हुए हैं। अगर दोस्तों बकरियाँ बहुत तेज़ भागेंगे तो हमारे यहाँ पे बनाना मुश्किल काम होगा, बहुत मुश्किल काम होगा। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पे जल्दी से बनाते हैं, काम जल्दी शुरू करते हैं। तो अभी दोस्तों फाइनली दोस्तों हमें खाना बनाने के लिए दोस्तों हमें पानी की ज़रूरत पड़ेगी, तो दोस्तों अभी हम चलते हैं पानी लेने के लिए। बाकी दोस्तों अभी यहाँ पे बनाने एक दरवाज़ा, उसके बाद दोस्तों हम करेंगे खाना बनाने की तैयारी। पहले दोस्तों हम पानी लेके आ जाते हैं, क्योंकि दोस्तों पानी की प्यास लग रही है बहुत तेज़, तो इसलिए दोस्तों हमें अब जाना पड़ेगा पानी लेने के लिए। तो चलते हैं। तो दोस्तों एक बोतल में हम पानी लेके आएंगे, तो चलते हैं दोस्तों पानी लेने के लिए यहाँ से। अभी दोस्तों टाइम हो चुके हैं 3 बज चुके हैं और 1 घंटा हो चुका है दोस्तों अभी हमें। तो दोस्तों फाइनली अभी हमें जो है कि पानी का स्रोत मिल चुका है, कहाँ पे पानी है, तो यहाँ पे जो है कि हमें पानी मिल चुका है। तो दोस्तों यहाँ से भरते हैं जल्दी से पानी, उसके बाद दोस्तों चलते हैं अपने टेंट पर। ये दोस्तों हमारा पानी भर चुका है और दोस्तों चलते हैं। तो दोस्तों अभी जो है कि हम यहाँ पे ये पत्ते तोड़ेंगे, जो कि हमारे छत टेंट के ऊपर काम आएंगे। वहाँ पे थोड़ा सा इसमें खाना भी खाने के लिए काम आएंगे। हमारा काम हो चुका है। अब दोस्तों हम सीधा चलते हैं अपने वहाँ पे जहाँ पे हमें खाना बनाना है टेंट पे, तो चलते हैं दोस्तों। बहुत थकान दोस्तों, काफ़ी मेहनत लग रही है एक दरवाज़ा बनाने में। तो दोस्तों देखते हैं हमारा दरवाज़ा बन पाता है नहीं, तो देखते हैं दोस्तों, फटाफट करते हैं जल्दी, क्योंकि टाइम भी हो चुका है 3:30 से ऊपर हो चुका है तो टाइम, तो जल्दी जल्दी बनाते हैं दोस्तों खाना।
तो फाइनली दोस्तों अभी हमारा जो है कि दरवाज़ा बन चुका है यहाँ पे। और कैसा लग रहा है दरवाज़ा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना। और काफ़ी मेहनत लगती है दोस्तों ऐसी चीज़ करने में। अभी दोस्तों हम जल्दी से अपना खाना बनाते हैं और जो है कि हमारा अंदर है बैग, उससे हम निकालते हैं बिछाने के लिए, यहाँ पे बैठने के लिए कुछ बना देते हैं। तो चलिए दोस्तों दिखाते हैं। तो दोस्तों अभी जो है कि हमने यहाँ पे चटाई बिछा दिया और बाकी दोस्तों अभी हम अपने खाने की तैयारी करते हैं, बनाते हैं दोस्तों जल्दी से। तो दोस्तों अभी हमने जो है कि यहाँ पे चटाई बिछा दी है और अब जाके दोस्तों हम यहाँ पे खाना बनाते हैं। बाकी दोस्तों ये है हमारा कैंपिंग और आज दोस्तों एकदम झकास लग रहा है। तो देख सकते हो दोस्तों ऐसे ही बनता है। तो दोस्तों जल्दी से अभी लगाते हैं दोस्तों लकड़ियों पर आग जल्दी से। उसके बाद दोस्तों हम बनाएंगे यहाँ पे अपना खाना। तो फाइनली दोस्तों अभी जो है कि हमारी आग जल चुकी है। अब दोस्तों हम फटाफट से अपना काम शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी जो है कि हम अपना खाना बनाते हैं यहाँ पे जल्दी से। और तो दोस्तों जंगल में डर भी लग रही है क्योंकि दोस्तों अकेले हैं और सुनसान जगह है दोस्तों। तो डर तो लगेगी दोस्तों। अभी जो है कि यहाँ पे बकरी चराने आया था तो खाना बना रहा हूँ तो डर तो लगती है दोस्तों यार। दोस्तों काफ़ी डर लग रही है मुझे। तो फटाफट बनाता हूँ मैं। बहुत ज़्यादा डर लग रही है दोस्तों यहाँ पे ऐसी लोकेशन, क्योंकि दोस्तों आपको तो पता ही है जंगल में खाना बनाते समय डर लगती है। तो मुझे तो बहुत ज़्यादा डर लग रही है यार अब। तो इसलिए दोस्तों फटाफट करता हूँ, जैसे भी बनेगा फटाफट कर। यहाँ पे फटाफट से टमाटर काटता हूँ। तो दोस्तों डर तो लगती है, अगर सुनसान जगह में आप हो तो डर आपको लगेगी। तो दोस्तों जल्दी से हम खाना बनाते हैं।
सावत का हीरो जैसा लुक राजा जी। ये दोस्तों हमारे मसाले, और अभी दोस्तों फटाफट से बनाते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों अभी जल्दी जल्दी से रखते हैं इसमें तेल। तो दोस्तों पूरा बर्तन जल चुका है, हालत खराब हो चुकी है। ओहो। अब रखते हैं दोस्तों हम प्याज। मेहनत बहुत है दोस्तों इसमें। और दोस्तों अभी बन चुकी है हमारी मैगी, बनने वाली है। तो दोस्तों हम मैगी बनाएंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जल्दी जल्दी में कुछ ज़्यादा बनेगा नहीं, तो इसीलिए दोस्तों हम मैगी बना रहे हैं यहाँ पे। तो दोस्तों हम जल्दी से बनाते हैं। तो दोस्तों अभी रख देते हैं घर के टमाटर। दोस्तों कसम से वाट लग गई। दोस्तों जिसका डर था वही हो चुका है, और ये जंगल में डरा रहा है दोस्तों। हकीकत में दोस्तों ये जंगल में डरा रहा है, और हो सका तो मैं मैगी अभी यहाँ पे नहीं खाऊं, ऊपर जंगल में लेके जाऊं। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे रहना ठीक नहीं है, क्योंकि यहाँ पे भूत भी आ सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों मुझे निकलना पड़ेगा यहाँ से, क्योंकि बहुत ही जंगल में डर लग रही है दोस्तों। आवाज़ आ रही है, देख सकते हो। कसम से दोस्तों, मैं झूठ नहीं बोल रहा दोस्तों, कसम से बहुत ही खतरनाक आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों मम्मी ने कहा था कि वहाँ पे मत बनाना, तो मैं यहाँ पे आ गया अपनी गलती से दोस्तों। मैंने सोचा कि बकरियों के साथ कुछ नहीं होता, लेकिन दोस्तों यहाँ पे बहुत ही खतरनाक डर लग रही है दोस्तों। एक दोस्तों बहम होता है ना, बहम, वो दोस्तों देख सकते हो, बहम बहुत बड़ी चीज़ है। तो इसलिए दोस्तों मैं अभी सोच रहा हूँ, तो आवाज़ वैसे ही आ रही है दोस्तों, देख सकते हो। यही डर है दोस्तों। तो जल्दी जल्दी से दोस्तों अपना बनाते हैं यहाँ पे, और चलते हैं दोस्तों, ठीक है। अभी दोस्तों रख देते हैं मसाले। मैगी मसाला, उसके बाद दोस्तों थोड़ा पानी।
तो दोस्तों अभी जो है कि बकरियाँ भी नीचे चले गए हैं, तो दोस्तों मुझे चलना पड़ेगा। अभी दोस्तों ये मैगी को बनने देते हैं, यहाँ पे अपने आप बनेगी दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हो मैगी अपने आप बनती है। और दोस्तों चलते हैं सीधा बकरे लेने के लिए, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों, डर से पूरी हालत खराब हो रही है। हमारी जो मैगी है तैयार हो चुकी है दोस्तों। तो दिखाता है दोस्तों आपको मैगी कैसे तैयार हो चुकी है हमारी। और बाकी दोस्तों अभी इसके अंदर चलते हैं। तो दोस्तों अभी जो है कि हमारी मैगी तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों अभी हमारी मैगी तैयार हो चुकी है और देखते हैं दोस्तों इसका स्वाद कैसा है, ठीक है। तो दोस्तों जंगल में खाने का मज़ा ही अलग है। और अभी दोस्तों स्वाद एकदम टेस्टी है इसका। तो दोस्तों इसे करते हैं फटाफट, उसके बाद दोस्तों हम भी निकलते हैं ऊपर को घर की तरफ। तो दोस्तों एकदम स्वाद आ रहा है। तो दोस्तों जंगल में हर कोई चीज़ आपको अच्छी लगेगी, तो बहुत ही अच्छी हो रही है ये हमारी, जो है कि आप भी दोस्तों चेक कर सकते हो। यहाँ पर खाना हो चुका है दिन का। अभी दोस्तों बकरियाँ भी बहुत ऊपर चली गई हैं, तो इसलिए दोस्तों हमको जाना पड़ेगा। और तो दोस्तों इसलिए हमको जाना पड़ेगा अभी। तो चलते हैं दोस्तों घर को। तो दोस्तों आज का कैंप यहीं पर ही समाप्त होता है। और दोस्तों अब मिलते हैं दोस्तों आपको ऐसे ही न्यू ब्लॉग के साथ। अगर दोस्तों आपको अच्छा लगा आज का ब्लॉग तो कमेंट करना, शेयर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना। बाकी दोस्तों आज के इस स्टैंड को आज से अलविदा करते हैं और मिलते हैं दोस्तों दूसरे दूसरे कैंप के साथ। और चलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज का ब्लॉग कैसा लगा आपको, प्लीज़ दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बता देना। और बाकी दोस्तों आपको मिलते हैं ऐसे ही न्यू ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। लव यू ऑल, बाय बाय।